आले फ़िंग का वाक्य भी सुना है ना मूसा वाला वाक्य क्या मशहूर है योकलूना अब नकुम वयस्ता हूना आकुम आले फ़िरंग क्या करते थे मूसा का जो कबीला था उसके बच्चों को जान से मार देते लड़कों को और लड़कियों को छोड़ देते थे ये सुना है ना आज तक योकलूना अपना हाकुम युद्बी हू ना अपना हाकुम दोनों अल्फाज आए हैं उनके बच्चों को कत्ल कर देते लड़कों को और औरतों को छोड़ दिया करते थे क्यों ताकि वो मजबूती ना अख्तियार करें और गुलाम किसको बनाया हुआ था अगर वो सारे लड़के कत्ल कर देता ग़ुलाम किसको बनाता मर्द कहाँ जाते औरतें कैसे बच्चे पैदा करती बग़ैर के गुलाम किसको बनाता जो गुलाम बना के उसने जो काम करवाना था तो वो गुलाम कैसे मुमकिन दी अगर उसने सारे ही बच्चों को मार दिया और फिरौन को एक बंदे का नाम धो देता वहाँ पर वो तो मूसा के ज़माने में जो तो फ़िरन से मुकाबला हुआ वो फ़िर वो फ़िरन मूसा के साथ वाला था फ़िरौन तो लक़ब है जैसे कैसर लकब था बादशाहत का तो फ़िरन का मतलब फ़िरन हमेशा तो फ़िरन चले जा रहे थे फ़राइन उनका ही मामला ये चल रहा था अगर वो बच्चों को कत्ल कर देते थे तो उनके काम उनकी मार पिटाई और उनकी ग़ुलामी करने वाले कौन मर्द थे वो क्या औरतों से गुलामी गवाया करते थे तर्जुमे की गलती की वजह से हमने ऐसे तर्जुमे बयान कर दिए हैं ऐसी कहानियाँ बयान कर दी हैं जो हकीकत से बहुत दूर हो जाती हैं इसके जवाब हमारे पास नहीं हैं क्या जवाब होगा इसका तो किसी चीज़ के बारे में आगाह हो जाना ये कत्ल का माना है किसी को इनफेक्टिव कर देना किसी का असर ज़ाहिर हो जाना यानी उसकी जो जद्दो जो है ना उस जद्दोजहद का नतीजा सामने ना आना इतना उसको इनफेक्टिव कर देना उसके असर को ज़ायल कर देना जल लल तोहू की तर्जुमा की है कुछ लोगों ने कतल का किसी को फरमा बरदार बना देना ये भी कतल का माना होता है अब जबान में छोड़िएगा कुछ ना कुछ तो बताना पड़ेगा ना उनको भाई मैंने क्या कहा कि अगर एक सारे लड़कों को जान से मार दिया करते थे तो उनकी गुलामी कौन किया करता था कुरान में तो फ़्तुलू वो युकलू नब नाकुम के अल्फाज आए तुम्हारे बच्चों को जान से लड़कों को या मर्दों को जान से मार दिया करते थे अल्फाज तो यही आए अब नाकुम तर्जुमा यही कर रहा हूँ जो है हमारे यहाँ मशहूर उसमें ये थोड़ी आया कि एक साल के बच्चों को मार देना अगले साल छोड़ देना फिर अगले साल के फिर मार देना जब आपको ये मुश्किल आ रही है कि सबको मार दिया है तो गुलामी कौन कर रहा है तो उनको भी ये मुश्किल आई थी उनसे भी लोग सवाल करते थे भाई बताए ना फिर क्या हुआ तो उन्होंने कहा भाई इसको ऐसा करो थोड़ा सा आगे पीछे करके ना एक साल को माने दो दूसरे साल को छोड़ दो फिर तीसरे साल को मार देंगे ताकि जवाब तो बने कुछ ना कुछ